Navratri, the fringe strikes once again, this time in Gurugram, Haryana. Goons claiming to be Shiv Sena workers forced meat shops to shut down in broad daylight. The so-called custodians of culture marched to ensure meat bandi for 9 days. In a problematic situation for meat sellers, the Shiv Sena has asked a lot of meat shops in Gurugram to remain shut for the next 9 days of Navratra. Over 500 meat shops and restaurant owners now live in fear. They have been warned to pull down their shutters or face the saffron wrath of the fringe. 15-16 aadmi aaye the, bol gaye bhai 9-10 din tak dukane band rahengi. और फिर दुकानें बंद कर रखा है हमने क्यों बताया दुकान क्यों बंद रहेगी कि मीट नहीं बिकना चाहिए 9 दिन तक देयर हैव बीन सम रिक्वेस्ट अबाउट द क्लोजर ऑफ शॉप्स स्पेशली दोस सर्विंग मीट और यू नो सेलिंग द मीट ड्यूरिंग नवरात्रास वी हैव एग्जामिन्ड द रिक्वेस्ट एंड वी हैव डिसाइडेड दैट ऑल दोस प्लेसेस व्हिच आर लेजिटिमेटली सेलिंग मीट शॉप्स और दे सर्विंग थिंग्स वी विल नॉट लेट एनीबॉडी शट देम. The gang leader believes he's above the law and no one can stop him from punishing meat sellers who are going about their business. His statements will leave you appalled. Aaj Navratri ke power avsar pe jinhone vrat rakha hua hai ya jo devi ki puja karte hain unka nikalna wahan se durbhar tha to Shiv Sena ikai ne jo bhi hai wo acha kiya wahan band karwaiye dukane. Another instance of political workers thrusting their choices upon you. Yesterday, it was the BJP leader in Aligarh who slapped a Hindu girl for befriending a Muslim boy. Today, it's the Sena in Gurugram. But the big question is, why are these self-appointed custodians of culture being allowed to enforce that diktat on the country? And why is no one acting against these lumpen mobs for their GoondaGiri? Mira Now Report. You're watching The Urban Debate on Mirror Now. I'm Faye D'Souza. Good evening and thank you for joining us. It seems like an obvious question to ask. What gives these people the right to decide someone can do business or not? What gives anybody the right to tell the rest of us what we can and cannot eat? The last we checked, this was a democratic, secular, free country. But there seem to be people in the state of Haryana specifically representing the Shiv Sena who believe otherwise. There are people in the state of Maharashtra from the Shiv Sena who want to distance themselves from this activity. But it all boils down to one simple thing. Can this sort of lumpen GoondaGiri actually run in our country? Where is the law and order? Where are the cops? Why are we allowing these people to run riot? Who should we look to at a time like this? And why would it stop at this? If we allow this to happen today, what's stopping them from coming into our houses tomorrow and telling us what we can and cannot eat? At some point, we need to put our foot down and say this is not okay. Joining me on the show this evening, Ritu Raj, the spokesperson of the Haryana State Shiv Sena and the key person behind this entire campaign who's joining us on the show, Renu Bhatia, spokesperson of the BJP. Advocate Varis Patan, who's an MLA and the leader at the AIIM. And we have Shambhu Gavari, who's the spokesperson of the Sanatan Sanstha. Mr. Dhanraj Vanjari, former Assistant Commissioner of Police, Mumbai. Ramakant Gaur is a lawyer with the Supreme Court. And Neeti Palta is a stand-up comedian who'll join us through the course of the conversations. So will Nilanjana Chakrabarti, social activist, writer and fashion designer. I'm going to start with Ritu Raj because I find this very, very interesting, this campaign. Ritu ji, aap bataiye hame, aap ye campaign kyun kar rahe hain aur aap isse kya achieve karna chahte hain? Dekhiye, pehli cheez Navratri hai aur jo jis area mein Gurugram ki main baat kar raha hu wahan pe jo bahul area hai wo Navratri ke jo 9 din hote hain wahan pe Shitla Mata mandir bhi hai jo kafi bada mandir hai pure desh aur Haryana specially aur pure desh se wahan pe log aate hain pooja ke liye. तो वो एक आस्था का केंद्र है वहाँ पे जो इलीगल मीट शॉप्स हैं ऑलरेडी गवर्नमेंट की तरफ से 6 महीने पहले एक सर्कुलर जारी हुआ था कि जो इलीगल मीट शॉप्स हैं वो बंद रहेंगी यानी कि बंद काम नहीं करेंगी जिनके पास लाइसेंस
इशू करे जाएंगे गवर्नमेंट के द्वारा, वही मीट शॉप्स वहाँ पे रन की जाएंगी। लेकिन आज भी पूरे गुरुग्राम शहर में, नया शहर ले लीजिए या पुराना शहर ले लीजिए, तकरीबन 800-900 जो शॉप्स हैं वो पहले से ही जो इल्लीगल तरीके से एज इट इज़ चल रही हैं। जो मेन मीट मार्केट थी वो एक प्रोटेस्ट की वजह से या उन मीट जो वर्कर्स थे, जो शॉपकीपर्स हैं, उनकी कुछ डिमांड्स थी, उस वजह से वो काफ़ी टाइम से बंद चल रहा है जब से गवर्नमेंट ने ये किया था। तो जो इस तरीके से आबा, क्योंकि जितनी भी शॉप्स हैं वो आबादी क्षेत्र या मार्केट के बीच में या जो धार्मिक स्थल हैं उनके आसपास हैं। तो आप मुझे एक बात बताइए ऋतु जी, एक बात बताइए, आपका ये जो लड़ाई है इलीगल शॉप्स के खिलाफ है या नवरात्रि के टाइम पे मीट के खिलाफ है? मुझे समझ लीगल शॉप्स, जी जी बिल्कुल, जो लीगल शॉप्स हैं, लीगल शॉप्स के अंदर एक क्राइटेरिया रखा गया है कि आप उसे कवर्ड करके रखेंगे, उन्हें डिफ्रिज में रखेंगे, आप उनको दुकान के अंदर काटेंगे नहीं, जो उनका ब्लड है वो बाहर नहीं आएगा, क्योंकि एक तरीका है किसी भी काम को करने का। लेकिन पूरे गुरुग्राम शहर के अंदर जो हार्ट ऑफ द हरियाणा बोला जाता है, साइबर सिटी बोला जाता है, वहाँ पे लोकल प्रशासन की तरफ से ऐसा कोई भी कदम नहीं उठाया जाता। नए गुरुग्राम की हम बात करते हैं तो वहाँ पे जो एमजी रोड है, एमजी रोड पे सिकंदरपुर मार्केट जो मेट्रो स्टेशन है, रैपिड मेट्रो स्टेशन है, वहाँ से जैसे हम नीचे उतरते हैं पूरा एरिया जो है वो एक इल्लीगल मीट शॉप, मीट मंडी के तो आपका है। आपका कहना है कि इन इल्लीगल मंडियों को नोटिस दिया गया गवर्नमेंट की तरफ से, तो आपने गवर्नमेंट वालों को फोन क्यों नहीं किया? जी देखिए, दो आप दिन कानून पहले को अपने हाथ में क्यों लेके जा रहे हैं आप, मतलब आप खुद एक्शन क्यों ले रहे हैं, आपने गवर्नमेंट को फोन क्यों नहीं किया? दो दिन पहले वहाँ के जो डीसी हैं उनको ज्ञापन दिया गया है, उससे पहले ही एक और संगठन के द्वारा एक हफ्ते पहले भी उनको इंटीमेट किया गया इस चीज के लिए, लेकिन जो लोकल प्रशासन है उन्होंने किसी भी तरीके का कोई एक्शन वहाँ पे नहीं लिया। तो आपने कहाँ पे एक्शन लिया है? नहीं, हमने जो शॉप्स थी वहाँ पे जाके रिक्वेस्ट करी है। आपने आपने मतलब बड़े प्यार से रिक्वेस्ट की थी उनको? जी जी। अच्छा, और उन्होंने मान लिया? बिल्कुल जी, उन्होंने मान लिया। और आपका क्या, आपका ये भी मानना है कि जैसे आप शिवसेना के हो, शिवसेना तो मुंबई में बहुत स्ट्रांग होते हैं, पुणे में बहुत स्ट्रांग होते हैं, नासिक में बहुत स्ट्रांग होते हैं, ऐसा एक्शन मुंबई, पुणे और नासिक में भी रहनी चाहिए? देखिए, हर एक एरिया का अपना अलग अलग ट्रेडिशन है। अभी आप बंगाल में जाइए, बंगाल के अंदर देवी पूजा के अंदर नॉनवेज यूज किया जाता है, तो हम उनको मना नहीं कर सकते। तो आप समझाइए मुझे कि गुरुग्राम में या गुड़गांव में जो रहने वाले बंगाली कोई नहीं है वहाँ पे? नहीं, बंगाली होंगे। तो उनको मना क्यों कर रहे हैं फिर आप? नहीं, मैं एक चीज कह रहा हूँ कि आप 90% जो लोग रह रहे हैं या वहाँ पे 95% जो लोग रह रहे हैं उनके उनकी तरफ ध्यान दिया जाएगा या 5% की तरफ ध्यान दिया जाएगा? लेकिन हमारे देश में तो सबकी तरफ ध्यान दिया जाता है, डेमोक्रेसी का मतलब वही होता है ना, कि आपका कहना है कि मेजोरिटी की तरफ से ही चलानी चाहिए हमें देश? नहीं नहीं, बिल्कुल मेजोरिटी की तरफ से नहीं, सबकी तरफ से चलेगा। लेकिन तो मैं अगर भी वही गुड़गांव में पांच, आपके गुरुग्राम में 5 बंगाली परिवार हैं जो अभी उनका दुर्गा पूजा चल रहा है, और आप ही का कहना है कि नॉनवेज तो बहुत चलती है दुर्गा पूजा के टाइम पे, तो आप मना क्यों कर सकते, कैसे कर सकते हैं उनके? नहीं देखिए, वहाँ पे अगर बंगाल में अगर नहीं, बंगाल में नहीं, गुड़गांव में, गुड़गांव में नहीं, मैं आपको मैं वही चीज, अगर हम बंगाल में जाते हैं, बंगाल में अगर 5% लोग ऐसे हैं जो मीट यूज नहीं करते पूजा के अंदर, तो क्या वहाँ के 90% जो लोग हैं वो अपनी पूजा पद्धति चेंज कर देंगे? नहीं, आप मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहे। जो 5 बंगाली फैमिलीज है गुड़गांव में, उनको मना कैसे कर सकते हैं आप? जो 5 मुसलमान फैमिलीज है गुड़गांव में, उनको मना कैसे कर सकते हैं? क्या बंगाल में 5 कोई क्रिश्चियन फैमिलीज होंगे, उनको मना कैसे कर सकते हैं आप? महाराष्ट्रियन फैमिलीज होंगे, जो शिवसेना हमारे मराठे हैं, मराठा लोग तो काफी मटन खाते हैं, उनको आप मना कैसे कर सकते हैं? की वजह से क्या 95% लोग अपनी पूजा पद्धति चेंज कर दें? चेंज करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर कोई किसी को मटन खाना है तो उनको अलाउड है ना? हाँ बिल्कुल खाइए, मना नहीं किया किसी ने। हाँ तो फिर खाएंगे कैसे आप, अगर आपने सारी दुकानें बंद करवा के रखा है तो वो लोग खाएंगे कहाँ से? नहीं, लीगल जो मीट शॉप्स हैं आप उन पे जाइए। तो लीगल कौन डिसाइड करेगा? आप डिसाइड करेंगे कि गुड़गांव के डीसी डिसाइड करेंगे? वो गुड़गांव के डीसी डिसाइड करेंगे। तो आप कौन होते हैं दुकानें बंद करने वाले? नहीं, जो दुकानें बंद की गई हैं वो इलीगल शॉप्स हैं।
आप कौन होते हो दुकान बंद करने वाले, आप कौन होते हो इलीगल डिसाइड करने वाले? हाँ, आप डीसी हो गुड़गांव के? जी नहीं। तो फिर आप पुलिस अफसर? मेरी आस्था तो है। नहीं, आप पुलिस में भर्ती हो जाइए ना फिर। नहीं, मेरा धर्म मेरी आस्था नहीं है कुछ भी। आप कंपेटिटिव एग्जाम ले लीजिए, आईएएस ज्वाइन कीजिए, आईपीएस ज्वाइन कीजिए। आप मतलब हट्टे कट्टे लगते हो, पुलिस अफसर हो बन जाइए ना, तो फिर जो भी करना है आप कर लीजिए, कोई मना नहीं करेगा। लेकिन आप किया हुआ है, जिन्होंने ज्वाइन किया हुआ है वो भी। आपका क्या डेजिग्नेशन है? आपका ऑफिशियल डेजिग्नेशन बताइए मुझे। आप आईपीएस में हो, आईएएस में हो, आप कौन हो बताइए। नहीं, मैं नहीं हूँ। लेकिन तो फिर क्यों आते हो आप? किसी और के बिजनेस में दखल अंदाजी क्यों कर रहे हैं आप? जो इस टाइम पद पे हैं, अगर वो काम नहीं करेंगे तो किसी न किसी को तो एक्शन लेना पड़ेगा। हाँ। तो एक और बात बताइए ऋतुराज जी, एक बात बताइए। हमारे गुड़गांव में ना एक बहुत बुरी चीज हुई थी। 7 साल का जो प्रद्युमन था जी, वो अपने स्कूल में मारा गया, आपको याद है? बिल्कुल। उस स्कूल की जो ओनर्स है पिंटोज, उनको अभी तक किसी ने अरेस्ट नहीं किया जी। तो गुड़गांव की जो गवर्नमेंट है ना, उन्होंने अपना काम नहीं किया अभी तक। और वो जो अभी परिवार है जिनका बच्चा मर गया, अभी वो सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खटखटाने वाले हैं कल से। आपको उसके बारे में बुरा नहीं लगता? जी, हम उसके लिए भी प्रोटेस्ट किया है। उससे पहले भी जो 4 बच्चियां हैं गुरुग्राम के अंदर, शायद आपको नहीं पता होगा, पिछले साल नवंबर के अंदर उनके साथ ब्रूटली रेप और मर्डर किया गया था। हमने उनके लिए भी आवाज उठाई है और सड़क पे भी निकले हैं। अच्छा। लाठी चार्ज भी हुआ है और जेल भी गए हैं उसके लिए। जेल भी गए आप उसके लिए? तो आप अपने आप को विजिलेंटी, आप अपने आप को सोशल विजिलेंटी समझते हैं कि क्रिमिनल समझते हो अपने आप को? सोशल एक्टिविस्ट समझते हो? ठीक है जी। लेट मी ओपन दिस डिबेट अप टू द रेस्ट ऑफ द मेंबर्स ऑफ माय पैनल। धनराज वंजारी सिटिंग विद मी, फॉर्मर असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस। धनराज साहब, ये सोशल एक्टिविस्ट होते हैं कि क्रिमिनल होते हैं? एक्चुअली स्पीकिंग अंडर द लॉ एंड फ्रेम ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, whatever activities they are doing are certainly criminal activities, because in constitution it has been very correctly with a sequence and all proportionate parameters, article 25 26 27 28 has been developed in such a fashion that everyone has got to protect, observe their own religious feeling. And if somebody encroaches upon someone's religious feeling and goes to opposite corner, there is a law 153 IPC is there. When religious feeling has been distorted, you can definitely go to the authorities, law enforcement agencies or court of law, and resolve your distress and grievances there. But here what is happening in this case, and the way my fellow panelist was narrating all these things, if it is Shiv Sena, I think it is Chhatrapati Shivaji whose name has been taken over that. And in Maharashtra, if the things are peaceful, I think it is a sort of a blemish being caused to the organization. And this locally, the people have just gathered and tried to make something under the name, under the banner of this Shiv Sena, which is totally incorrect. If suppose tomorrow it flares up and goes in a matter of communal riots from one state to another, this organization will be totally responsible for this. So these are not social activists, these are anti-social elements. No. These are the anti-social activities. In all probably any law-abiding citizen and who have faith in constitutional value will say this is anti-social activities. The person is saying that illegal shops. Well, I agree for a moment the shops are illegal, and you have written to DG or DC over there in Gurgaon. What action DC has taken? If you fail to take action, then you better agitate against that DC and the Director General of Police who is not taking action. They are the prima facie accused in this if they are allowing illegal businesses and illegal slaughterhouses to run. But here, missing the target, legal target I mean, constitutional target I mean, you are if harping the common people and trying to create a religious discontent, I think it is certainly a crime only. Yes, and I want to bring in our audience here. Involved.in is available to you. So is our phone number that's at the bottom of your screen. This is your debate. Pick up the phone and call us. Ramakant Gaur, explain to all of us who are watching right now and to your fellow panelists who are seated next to you, what the Constitution says about the rights of the 5 people or the 5 families who are a minority in Gurgaon right now.
Prima facie, I see this act is illegal, arbitrary, and unconstitutional. Every, beyond the logic, beyond any religion, the law laid down by the Constitution has to prevail. And the Constitution gives us right to equality, right to life, and here, right to trade, right to free expression. Everything is being usurped. I do not know how can my co-panelist acquiesce the jurisdiction or the locus tendi to step into the shoes of the administration and swung into action. And what was the local police, what was the local vigilance doing at that time? See, there are 500 shops which have been affected. Thousands of people have been affected. And Gurugram police is silent. This is shocking. Ramakant, do you believe that Ritu Raj, who's seated next to you, should actually be in lockup right now? He has to be prevented under the preventive laws. Unlawful Activities Prevention Act has to be applied in this case. How can you say that? It's not that under the law. क्योंकि देखिए बेसिकली अगर मैं एक सरकार को या वहाँ पे जो बैठे अधिकारी हैं उनको पहले से रिक्वेस्ट करता हूँ, ठीक है, मैंने कोई कानून हाथ में नहीं लिया, मैंने किसी से कोई ज़बरदस्ती नहीं करी, मैंने जा कर के किसी पे लाठी चार्ज नहीं किया, मैंने जा कर के अगर किसी से प्यार से अगर हाथ जोड़ करके मैंने बोला है कि भाई आप शॉप्स बंद कर लीजिए, ठीक है, तो आपका कहना है ऋतु जी आपका कहना है कि ये इलीगल शॉप्स पिछले छह महीने से चल रहे हैं, गुड़गांव की जो गवर्नमेंट है वो बंद नहीं कर पाए और आपके हाथ जोड़ने से हो गया काम एक दिन में, दरअसल वुड यू टेक दिस मैन इनटू कस्टडी? अभी ऋतुराज देखे भाई, एक बात का एक सिंपल सी जवाब दीजिए कि आपने लिखा अथॉरिटीज को बहुत ही अच्छा काम किया, आप अथॉरिटी एक्शन नहीं ले रही है, इसलिए कि अथॉरिटी एक्शन नहीं ले रही है, आपको कौन से कानून के तहत अधिकार मिलता है इस प्रकार की एक्शन लेने का? सर एक्शन हमने लिया क्या है? हमने जाकर के अगर रिक्वेस्ट करी है तो वो कोई एक्शन नहीं है। अगर तो आपके पास उनके रिक्वेस्ट से 500 दुकानें बंद हो गए, आपको मालूम होगा कि किस टाइप का रिक्वेस्ट हुआ है। आप अगर कहते हैं कि आपके रिक्वेस्ट से 500 दुकानें बंद हो गई तो एक जनरल परसेप्शन आप ध्यान में लीजिए, आप उन 500 दुकानों में से कोई एक अपना भाई या खुद को वहां रखिए और देखिए कि आपके साथ काम करने वाले 10 लोग निराधार हो गए, उनका इनकम चला गया, बाकी लोगों का काम धंधा बंद हो गया, तो उसको फील कीजिए। इसको हम डेमोक्रेटिक सेंटीमेंट कहते हैं कि जैसे 95.5% का आपने पहले बहुत सही बताया, लेकिन ध्यान दीजिए मेरी बात पर कि 95.5 नहीं 99.1% भी होगा तो डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल ये कहती है अगर 99% लोग किसी एक बात की सराहना करें और एक आदमी अगर कोई अलग बात चाहता है तो उसकी बात सुनी जाए और उसके ऊपर 99% लोग अमल करें और उसको खुश रखे, ये डेमोक्रेटिक स्पिरिट है मेरे भाई। ऋतुराज आप जो बोल रहे हैं ना उसको थोड़ा सा कानून के दायरे में रखकर आप बात करिए तो क्या होगा, डिस्कशन में मजा है। Would you have taken Ruturaj into custody? Definitely. Nobody has right even by request or by anything. This request is just a fumbling statement he is making. There cannot be request. Aaj agar wo kehte hai, aapki request se sab suna jayega, main to kehta hoon ki aap Pakistan ke army mein jaake request kariye aur jo terrorist hamare Bharat mein aake kar rahe unko request kariye band karwaiye. Agar aapki request mein junoon hai, ताकत है ऋतुराज, तो आप पहले वो करिए, हम लोग आपके शुक्रगुजार रहेंगे, सारी 125 करोड़ की आबादी आपके शुक्रगुजार हो जाएगी। नहीं देखिए सर, पिछले 70 साल से हो क्या, रिक्वेस्ट ही कर रही है सरकार, आपकी उम्र तो 70 भी सरकारें आई हैं सर, 65 साल का तो मैं हूं, मैं तकरीबन ज्यादा अच्छी बात कर सकता हूं। नहीं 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 बिल्कुल सर, आपका क्या कहना है कि पिछले अगर आप बोल रहे हैं कि 70 साल से रिक्वेस्ट ही हो रही है तो आप रिक्वेस्ट की ताकत मानते नहीं है कि आप क्या कहने चाहते हैं? आप ये देखिए ना कि 70 साल ये कह रहे हैं ना कि पाकिस्तान से रिक्वेस्ट, तो 70 साल से रिक्वेस्ट ही चल रही है ना, तो फिर रिक्वेस्ट चल रही है, वो नहीं मान रहा। हाँ तो फिर ठीक है, अगर कोई रिक्वेस्ट से मान रहा है तो उसमें दिक्कत क्या है? तो अब क्या करोगे, रिक्वेस्ट नहीं मान रहा है वो तो अब करना क्या है भैया, ये भी तो बताइए। नहीं रिक्वेस्ट अगर कोई बंदा नहीं मानता, जैसे वहां के एक एरिया है, वहां पे सर्टन एरिया है, उन्होंने रिक्वेस्ट नहीं मानी है, मैं कहता हूँ तो फिर रिक्वेस्ट नहीं मानी तो फिर क्या होगा बताइए मुझे? अब कल डीसी से बात की जाएगी, उनसे जाकर के लेटर दिया जाएगा, वो एक्शन लेंगे, दे आर द इलीगल शॉप्स। अगर डीसी ने एक्शन नहीं ली तो आगे बात की जाएगी। तो आगे बात किससे की जाएगी?
सरकार से बात की जाएगी या फिर एक उनके खिलाफ जो भी कानूनी प्रक्रिया है वो अपनाई जाएगी? आप डीसी के खिलाफ एक्शन लेने के लिए, एक्शन लिलवाने के लिए क्या करोगे ये बताइए मुझे। डीसी के खिलाफ इसमें एक्शन होना चाहिए क्योंकि उसने आपकी लिखित दी हुई कंप्लेंट पे अंदाज नहीं फरमाया और उसने उसके तहत दुकानें बंद की जो कि इलीगल थी। I'm sorry to interrupt you. डीसी के खिलाफ एक्शन इसलिए होना चाहिए कि उसने हुलिगनिज्म को बढ़ावा दिया। He is not stopping this nonsense there. Exactly. This is not something which has to be talked and dealt in this manner. It has to be stopped by way of enforcing the law. They cannot take the law in their hands. They should be either custody or preventive custody taken in this. Preventive custody. जो वहाँ पे illegal shops चल रही हैं, they were following the law. लेकिन आप कौन होते हो सर डिसाइड करने वाले कि who's following the law, who's not? अगर आपको कोई प्रॉब्लम है आप पुलिस में जाके कंप्लेंट लिखवा दीजिए। संविधान की अलग अलग धाराएं बताइए कि हर एक इंसान को अपने धर्म की रक्षा करने का अधिकार है। हाँ तो आप पुलिस में जाके कंप्लेंट लिखवा दीजिए। अगर अपने धर्म की रक्षा के लिए किसी के पास जाकर के अगर हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूँ सो दैट्स नॉट द बैड थिंग। आई थिंक इट्स अ वेरी बैड थिंग। इसको बोलते हैं टेकिंग द लॉ इनटू योर ओन हैंड्स। अगर आपको किसी It's से कोई प्रॉब्लम है तो हमारे लीगल सिस्टम अलाउ करते हैं कि आप पुलिस में जाके अपना कंप्लेंट दर्ज कीजिए। नहीं, अगर मैं सामने वाले से रिक्वेस्ट करता हूं अगर वो मान लेता है तो व्हाट्स अ बिग डील इन दैट। तो आपका कहना है कि आपने 500 दुकानों से रिक्वेस्ट किया बड़े प्यार से और वो सब मान गए? जी सब मान गए। तो आप मुझे बताइए एक एरिया में नहीं मानी गई है। मैं वही कह रहा हूं आपसे, एक एरिया में नहीं मानी गई है उसके लिए आगे बात की जाएगी, कंप्लेंट की जाएगी, बात की जाएगी उसके लिए। अब आई वांट टू ब्रिंग इन निलंजना चक्रवर्ती एंड आवर फोन लाइंस आर ओपन फॉर सिटीजंस फ्रॉम गुड़गांव द रेस्ट ऑफ द कंट्री टू लेट्स एक्चुअली एडमायर एंड एग्जामिन दिस आइडिया ऑफ रिक्वेस्टिंग स्वीटली एंड विद लव एंड एक्चुअली गेटिंग 500 शॉप्स टू शट ओवरनाइट। निलंजना चक्रवर्ती गो अहेड। You know, I've just come back from Delhi and let me tell you, what he is talking, I'm sorry to say, but it's utter crap and rubbish. Majority of the people have non-vegetarian food in Delhi, first thing. Second thing is, it's an extremely private domain. It's an extremely sensitive domain. It's a matter of culture. It's a matter of, you know, how each family wants to practice whatever they want to eat and not eat. And what is his locus standi, I don't understand. I mean, you know, whatever happens in Bengal, but at least this is something which we've not heard of. Mm. You know, forcibly actually closing shops to not sell meat. I mean, this is absolutely bizarre and outrageous. This is an extremely regressive move. And he's trying to say ki wo request kar rahe hain aur unhone band kar diya. जो इतने दिन लोग नहीं कर पाए उनके एक रिक्वेस्ट से क्या रिक्वेस्ट किया होगा? द क्वेश्चन इज व्हाट मस्ट ही हैव टोल्ड देम एक्चुअली, दैट्स द बिलियन डॉलर क्वेश्चन। एंड व्हाट अबाउट द एडमिनिस्ट्रेशन हुज जस्ट टर्निंग अ ब्लाइंड आई? सो ही इज टॉकिंग अबाउट सोशल एक्टिविस्ट। आई थिंक सोशल एक्टिविस्ट शुड एक्चुअली स्वूप इन on this particular aspect, that how dare you actually impinge into somebody's privacy and into somebody's basically fundamental rights. This is my right to decide what I want to eat and what I don't want to eat. Then are we not secular? We live with so many communities. As you rightly said, Christians are there. There are Hindus who actually consume non-vegetarian food. In our West Bengal, during Durga Puja, we have meat is cooked served to the Devi. It's like a bhog which is served to the Devi. So there are so many traditions. What is he talking about? Is he taking up cudgels on behalf of the entire community over there, on behalf of all the communities? What is this all about? It's all about... Shambhu Gavare wanted to come in. He's a spokesperson of the Sanatan Sanstha. It's like a dictatorship which is going on. Shambhu ji, It's completely like a dictatorship which is going on. Yes, Shambhu ji. What is happening? शिवसेना की जो हरियाणा शिवसेना की जो एक आम है उन्होंने जाके ऐसी गुंडागर्दी की रास्ते में, आपका क्या रिएक्शन है शंभू जी? एक तो पहले आप जो सब बता रहे हैं और अभी जो ऋतुराज जी ने बताया कि उन्होंने रिक्वेस्ट किया था, तो व्हाई यू आर नॉट एक्सेप्टिंग द फैक्ट? यू आर जस्ट रीइंफोर्सिंग योर थॉट्स ऑन him that he is not, it is not possible that he requested and people shut down their shops.
और अभी डीसी के ऊपर जो कार्रवाई लेने की बात है तो उसके ऊपर भी फोकस क्यों नहीं करते कि उन्होंने अगर एक हफ्ते पहले उनको अर्जी दी थी कि ये बंद होना चाहिए दुर्गा पूजा के टाइम पे 9 दिन के लिए, तो उसके ऊपर उन्होंने एक्शन नहीं लिया और आप खामखा ऋतुराज जी को कैटेगरी में खड़े कर रहे हैं, उनको बोल रहे हैं कि उनको अरेस्ट होना चाहिए। उन्होंने ओपनली बोला है कि उन्होंने रिक्वेस्ट किया, कुछ शॉप्स ने बंद किया, कुछ शॉप्स ने नहीं बंद किया, तो आप एक्सेप्ट क्यों नहीं करते हैं? आप लोग आप सब लोग क्या कर रहे हैं कि आपको जो लगता है, आपको जो लगता है ना, वो उनके ऊपर थोपने की कोशिश कर रहे हैं। अगर उन्होंने बताया है कि उन्होंने रिक्वेस्ट किया और उन्होंने माना, तो व्हाई यू आर नॉट एग्जामिन द क्रॉस एग्जामिन द पीपल? और अभी जो मोहतराम बोले कि सब सेक्युलर है, हम सेक्युलर नहीं है, हम हिंदू धर्म को मानने वाले हैं। सेक्युलरिज्म तो पूरा निकल गया है पूरे विश्व से, तो हम सेक्युलर बिल्कुल नहीं है, हम हिंदू धर्म को मानने वाले हैं। अगर हम किसी को रिक्वेस्ट करते हैं और वो मानते हैं तो उसमें दिक्कत क्या है? नहीं, एक मिनट शंभू जी, और क्या खाना चाहिए, सेक्युलर नहीं है, लेकिन आप एक सेक्युलर देश में रह रहे हैं। आप जो जिस नहीं, देश सेक्युलर देश में रह, लेकिन सेक्युलर देश में सबको अपना अपना धर्म पालन करने का फ्रीडम भी दिया हुआ है ना। हाँ, लेकिन अपना धर्म किसी और पे इन्फोर्स करने का फ्रीडम तो नहीं है आपका? नहीं, आप वो तो आप बोल रही है ना कि इन्फोर्स किया, उन्होंने तो बताया कि हमने रिक्वेस्ट किया था, तो आप वो एक्सेप्ट क्यों नहीं करती है? आप एक्सेप्ट करते हैं? He is trying to say कि if it is a request and if his through his request that they have closed the shop, there is nothing wrong. I appreciate if this would have been truth, but unfortunately it is not, because He is further saying, Shambhuraj, let me complete. I am coming to your point. Let me talk. When you were talking, I was not interfering. Kindly let me talk. धनराज साहब की बात तो सुन लीजिए, बहुत सीनियर इंस्पेक्टर ऑफिसर है। आप जो कह रहे हैं कि ये 500 लोगों को इंक्वायरी करना चाहिए, देयर शुड बी सम विटनेसेस टू द इशू कि इट वाज अ रिक्वेस्ट एंड दे आर कंसेंटेड, एंड आई टेल यू ऑन द चैनल ओपनली दैट इफ इट इज योर रिक्वेस्ट, ट्राई टू लिसन, इफ इट इज योर रिक्वेस्ट एंड दे हैव कंसेंटेड टू योर रिक्वेस्ट, सिंसियर रिक्वेस्ट, देयर इज नो इशू, वेल एंड ऑल दिस इशू वुड नॉट हैव कम ऑन द डिस्कशन ऑन टीवी चैनल, दैट टू ऑन नेशनल चैनल। इफ योर रिक्वेस्ट इज सो strong that all have consented, there is no issue, my dear friend, but try to understand what facts you are telling may not be the facts, but there is one appreciable point in your saying that the issue should be inquired. The second important issue, when police officer of DC rank, in spite of giving notice, Ruturaj, can you tell me that after your letter, has DC taken any joint meeting, peace committee meeting, mohalla meeting? Has they called you and had a dialogue with you? No, they don't have any meeting. That is the main issue over here. At least if anticipating that there would be such problem in society on the eve of a festival of Navratra, the DC should have acted properly. In my first opening argument, I had said that you people, instead of making request or thrashing their closing shops, you should have concentrated on the administration, go to the governance and ask the system to work properly. Here the question is not between you and me. The question is our systems are failing and that's why such things are happen. If you are proactive to make a peace in this society, go for the system to implement the law and go for the system to respond and discharge their responsibility properly. Well, I want to ask Ramakant Gaur this question. Ramakant Gaur, there is obviously there are a couple of things. You can file a police complaint. You can approach one of the courts with a PIL saying that there are illegal shops. Can you get those shops shut down? Yes, you are right, Faye. If DC has not paid any heed to the representation, he should have immediately rushed to the High Court, and High Court would have taken urgent action. But they have not deemed it proper. What they thought it proper to take the law into their own hands. They say this is a request. The camera does not speak lie. Their photographs are there on the camera. So the people have, correspondent has interviewed. Yeah, I want to answer both the gentlemen. Yes, you'll have the opportunity to answer. But as a matter of fact, there had been so many legal remedies and recourses available to Ruturaj, but unfortunately, he did not opt them. Now, coming to the religious point, the gentleman, Shambhuji, is saying that
religious practices are to be looked into. Rituraj has also, emphatically laid this argument. In every Kali Puja, there is a provision, there is a part of Bali. Custom. Har Ashtami ko bakre, bail, gai, not gai, I'm sorry to say that. Bakre ki, bhaise ki bali di jati hai. और जहां जहां और हर काली मंदिर में अधिकांशतः मैं कहूं इस देश के हर भाग में वो बलि दी जाती है वो भी मीट होता है सर इसमें आपको एक चीज बोलना चाहूंगा मैंने अभी समाप्त नहीं किया है और काली पूजा शमशान में होती है और मांस के और के साथ ही होती है तो अगर काली पूजा में या देवी पूजा में ये प्राविधान भी है तो जहां तक धर्म की बात है कृपया धर्म मत पढ़ाइए सर मैं एक चीज परिभाषा कहना चाहूंगा बड़ी साधारण है यो धारयतीति धर्म आपकी प्रैक्टिस कुछ हो सकती है आप किसी चीज के मानने वाले हो सकते हैं आपकी भावनाओं को ठेस लगी हो सकती है आप जाइए लोकल प्रशासन के पास आपके पास बहुत सारे डीसी था एसपी था एसएसपी था डिप्टी डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस था और भी कोई काम नहीं कर रहा था तो हाईकोर्ट था इस देश में एक व्यवस्था है आप सारी व्यवस्था को अपने हाथ में लेने के बाद आप कहें कि मैं रिक्वेस्ट कर रहा था और मेरी रिक्वेस्ट से 500 आदमी मान गए ये एक बड़ा अपने आप में का अचंभा देने वाला सर रिक्वेस्ट 500 या 1000 लोगों का धर्म परिवर्तन भी रिक्वेस्ट से किया जाता फोर्सफुली नहीं किया जाता अगर वो रिक्वेस्ट अगर जेन्युइन नहीं है तो फिर ये रिक्वेस्ट भी जेन्युइन नहीं मानूंगा मैं अगर आपके हिसाब से दूसरी चीज जो आप कह रहे हो कि बलि क्या हमारे देश में बलि लीगल है आपके हर मंदिर में दी जाती है नहीं दी जाती सर नहीं दी जाती आपके हर काली मंदिर में जी नहीं देश में जो बलि प्रथा है वो लीगल नहीं है कंप्लीटली बैन करी हुई है काफी साल हो चुके हैं मैं जिस शहर में रहता हूं गुरुग्राम में वहां पे देवी का मंदिर है जहां पे कुछ वर्षों पहले सुअर की बलि दी जाती थी लेकिन वहां पे उस चीज को बंद किया गया है प्रशासन की तरफ से सरकारों की तरफ से अगर आप बोलते हैं कि बलि प्रथा इस देश में है तो वो आप गलत बोल रहे हो बलि प्रथा हिंदुओं के लिए खास तौर से हिंदुओं के लिए इस देश में काफी साल पहले बंद कर दी गई है देवियों के काफी मंदिर थे जिनमें बलि प्रथा बंद कर दी गई मतलब थी ये मानते हैं आप जी पहले थी मानता हूं मैं इस चीज को आज भी शक्ति पीठों पे जाए तो मिलेगी नहीं वो बंद कर दी गई है ये ठीक है बंद कर दी गई कानून से रोक दिया गया ये भी बहुत ठीक है मतलब ये प्रथा थी जी बिल्कुल थी हाँ, मानता हूं मैं इस चीज को हाँ, दुर्गा जो काली पूजा है काली पूजा के अंदर बलि प्रथा दी जाती थी और उसको सरकारों की तरफ से बंद करवाया गया है बिल्कुल बैन कर दिया गया हिंदुस्तान में लेकिन हाँ अब एक छोटी सी चीज देखने वाली बात है कि यहाँ पे एक हिंदू कम्युनिटी की बलि प्रथा को बंद कर दिया गया लेकिन ईद पे जो बलि दी जाती है उस चीज को बंद नहीं किया गया अगर मैं बात करता हूँ सेक्युलरिज्म की तो यहाँ पे रहने वाले 100% लोगों की एक ही भावना लो उनके लिए फिर एक ही होना चाहिए उनकी बलि प्रथा भी बंद होनी चाहिए हिंदुओं की बलि प्रथा बंद की गई है तो मुसलमानों की बलि प्रथा भी बंद होनी चाहिए मुसलमानों के किसी भी धर्म के अंदर बहुत अच्छी बात कर रहे हैं ऋतुराज आप बहुत अच्छी बात कर रहे हैं मैं अप्रिशिएट करता हूं कि ये जो बलि प्रथा बंद हुई वो कानून से बंद हुई और आज का जो वो भी कानून से होना चाहिए इफ आई एम नॉट मिस्टेकन एंड माय टीम इज गोइंग टू लुक इनटू दिस द सुप्रीम कोर्ट हर्ड ए प्ली टू बैन एनिमल सैक्रिफाइसेस इन फेस्टिवल्स एंड द सुप्रीम कोर्ट रिजेक्टेड दैट प्ली So I don't know what you're talking about when you say कि बलि प्रथा को बैन किया गया था सुप्रीम कोर्ट का कहना था कि हमारे देश में कि हर एक रिलीजन में होता है ऐसे as long as it is done within the rules as long as it is followed and done within the rules of this country it cannot be banned if I'm not mistaken Varis Pathan joins us right now he's a lawyer as well as an MLA Varis Pathan what are the rules last week महाराष्ट्र में वनी जो क्षेत्र है जो देवी का स्थान है वहाँ पे जो बलि प्रथा है वो बैन करने का आदेश निकाला है महाराष्ट्र शासन ने तो आप जो बोल रही है वो गलत है बलि प्रथा को ऑलरेडी बैन किया है लीगली और अभी जो ऋतुराज जी ने कहा कि वो सबके लिए समान होना चाहिए ये बात भी सही है आई डिड नॉट लिसन टू व्हाट द अर्लियर गेस्ट सेड एज आई जॉइंड वेरी लेट बट आई थिंक द एजेंडा ऑफ टुडेज डिबेट इज दैट फोर्स GoondaGiri yes. by the Shiv Sena. So let me tell you one thing that this is the modus operandi of the Shiv Sena since several years to run their political agenda by using this kind of Gundaism tactics.
Now, let me remind them that we are living in a country where we follow the constitution, where there is a rule of law prevailing. The constitution has guaranteed right to life, right to eat food, right to wear clothes as per the person desires, right to practice religion. Those are the fundamental rights guaranteed to us in the article. And so this Gundaism which is being done by the Shiv Sainiks, I would call this totally deplorable. And what is the government of the day doing there, sitting there, when so many goons I could see on the television, which they are just showing, that they went in the bazaar and they were trying to shut up the meat shops. What were the police doing? How can they take law into their own hands? Who has given them the rights, the powers to see that the shops are shut? If at all they are aggrieved, if at all they wanted to see that the shops are closed for the festival, there are courts. There are high court. They should have moved the high court. Let a direction come from the court. Let a government issue notification. But there is no notification to it. There is no order to ban. And this Gundaism is going on in the country of us. What lawlessness situation has arrived in the country? I fail to understand that. He should be behind bars. He is sitting here and talking on your channel by threatening so many innocent people. He should be arrested, sent to jail first of all for threatening those people. Then law must take its own course and see that the constitutional rights which are guaranteed to the person are totally and implicitly applied. This kind of things does not happen in our country. See, there are certain days when shops, even in Mira Road in Maharashtra, for 2-3 days shops were closed because of this pollution period. But then court has directed. The government of Maharashtra had taken out a notification for that. Nobody went there and threatened them like this. This is Gundaism. Are we living in a democracy or are we living in a dictatorship? Are we to listen now to this kind of goons? How to live? How to practice religion? How to eat? They will close these shops for 9-10 days. Now, who is going to compensate the shop owners for the loss which he will incur? They are daily wage earners. They open the shop in the morning, in the night, they close down the shop, they take money, go home, and the children, they eat food. Who is going to compensate? Will the Shiv Sena goon compensate them? And where are the Shiv Sena leaders? Have they condemned it? Till now, has any senior leader from the Shiv Sena come forward and condemn the incident which took place? No, it is clear that their agenda is to create a lawlessness country. It is their clear agenda to see that some kind of these things happen in our country. Illegal, they can take political mileage support of it. So I think this how is only you, for how the can you support of illegal meat shops? Political how stunt. Can you support they the illegal business? You are saying that they are the daily based workers. So how can you support if the daily based illegal workers? Do you allow the illegal liquor in if the... If they are illegal meat shops, there is a government. So they should take the please, there action. Are government officials who can very well go there, see if they have a license or they don't have a license. No, if they don't have a license, then their shops can be closed. Now, how do you know? But who are you to say that go and shut down the shop? You should have told the we police. Were requesting. Why we moral were requesting policing in our country when there is a police no. force who are paid by the state government? Sir, our state my government brother, the police force is being paid by the state government for what? Just not nahin, to sit there government, and keep a watch state government there, ke, nahin, state government activities is taking clearly, नहीं स्टेट गवर्नमेंट क्लियरली नोटिस जारी कर चुकी है जो इलीगल शॉप्स है उनके लिए अगर इलीगल शॉप्स वहां पे बंद नहीं हुई है तो वो प्रशासन का काम है आपको बोला नौ दिन बंद कराओ आपका काम जो नौ दिन एक मिनट लेट मी कंप्लीट जो नौ दिन स्टेट गवर्नमेंट ने बोला है कि जाके बंद कराओ जी नहीं स्टेट गवर्नमेंट ने प्रशासन को बोला है कि बंद करवाइए प्रशासन ने वो काम नहीं किया प्रशासन ने वो काम नहीं किया हमारी आस्था उस चीज से हर्ट हो रही है हम वहां गए हमने लोगों से रिक्वेस्ट करी और वो अगर उस रिक्वेस्ट पे बंद करते हैं तो व्हाट्स अ बिग डील आई रियली विश कि ऋतुराज जैसे समाज सेवक जो है जाके आप रश आवर में ट्रैफिक संभालिए ना लोगों से रिक्वेस्ट कीजिए कि हेलमेट पहने लोगों से रिक्वेस्ट कीजिए कि इल्लीगल पार्किंग ना करें बाकी काम भी ऐसा तो बहुत अच्छा काम है आप समाज के लिए कर सकते हैं नीति पाल्टा इज ए कॉमिक एंड सोशल एलिमेंट सिटीजन वॉइस नीति डू यू वांट टू वे इन अभी हमको सीखना पड़ेगा कि हमने क्या करना चाहिए व्हाई डजंट ही टेक केयर ऑफ द सेफ्टी एंड सिक्योरिटी ऑफ वुमेन महिलाओं के बारे में क्यों नहीं सोचते कि महिलाओं की सिक्योरिटी के बारे में थोड़ा वो भी सोचिए मैं तो बिल्कुल इलीगल मैं तो कभी बोल रहा था आप बिल्कुल है आप उनके बारे में ना सोचिए थोड़ा दिल्ली में नहीं मेरी बात सुनिए नहीं सुनिए मैं आपको एक चीज एक छोटा आप नहीं महिलाओं ये चीज बोल रहे हैं आप सब लोग साथ में बात मत कीजिए किसी को कुछ समझ में नहीं आएगा नहीं मैं आपको एक चीज बताती हूँ मैं अभी दिल्ली से आ रही हूँ
लेट मी एक्सप्लेन इट टू हिम. मैं अभी दिल्ली से आ रही हूँ, मैं गुड़गांव में थी, रात को मेरे कॉन्फ्रेंस थी, आधी से ज्यादा लड़कियां अपने घर नहीं गईं. मैंने पूछा क्यों नहीं गई आप लोग, बोले इट इज वेरी अनसेफ. सो हम किसी रिश्तेदार के घर पे हैं, तो इसको ये मुद्दा आप लोग क्यों नहीं उठाते हैं? क्यों नहीं आप लोग दिल्ली को दिल्ली झाड़ियां क्यों नहीं लगाते हैं आप? नहीं, गुड़गांव साइबर, गुड़गांव साइबर सिटी है, पूरी रात चलता है. आप मीट शॉप बंद नहीं, नहीं, नहीं आप किस हिसाब से बोल रहे हैं? आप किस एरिया की बात कर रहे हैं? गुड़गांव की, गुड़गांव पूरे ऋतुराज जी, पूरे गुड़गांव, पूरी दिल्ली, पूरी नोएडा, पूरी फरीदाबाद, जितना आपका पूरा एनसीआर एरिया है ना, वहाँ पे लड़कियाँ घूम नहीं सकते. सात बजे के बाद हम लोग अपने ऑफिस में रह जाते हैं, और अगर ऑफिस से हमें घर वापस जाना है तो हमारे साथ चीज को लेके बैठे हो, गलत फहमी हो गई है. नहीं अभी अगर अभी आप अगर आपको सारे मुद्दों पे काम करना है, प्रोफाइल देखनी है कि जो हम काम करते हैं, आई कैन शो यू दैट. आप ये नहीं बोल सकते कि हम ये काम नहीं कर रहे, आप ये नहीं बोल सकते कि हमने ये किया है. हम ये बोल रहे हैं ऋतुराज जी कि आप जो काम कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं. अगर आपको समाज सेवा करना है तो ऐसे बहुत सारे अच्छे काम है जो आप कर सकते हैं. नहीं नहीं, बहुत से हैं, वो करते हैं. किसने बोला कि नहीं करते हैं? टू पीपल ऑन द पैनल, नीति पालजा, गो अहेड नीति पालजा, गो अहेड नीति. नहीं तो कोई रिएक्शन नहीं है. आपने आप मैडम जो बिल्कुल आप जो कर रहे हैं वो सही नहीं कर रहे हैं. मैं आपको यही कहना चाह रही हूँ कि बहुत ऑनेस्टली नीति गो अहेड नीति. एक मिनट शांत हो जाइए नीति, गो अहेड. नहीं आप लोग, यू आर नॉट, आपकी रिक्वेस्ट करिए ना. फर्स्टली व्हेन आई हर्ड द न्यूज, honestly, when I heard the news, I was really, really shocked because मुझे तो पता भी नहीं था Delhi NCR में शिवसेना है. So Delhi loses those bonus points to Bombay suddenly. And secondly, you know, ये क्या है कि अगर आपको पसंद नहीं है, आप इससे ऑफेंड हो रहे हो, ब्लड एंड गोर से ऑफेंड हो रहे हो, तो आप मारपीट करके और ब्लड एंड गोर कॉज करोगे. ये तो फिर वही वाली बात हो गई ना कि आपके ही पार्टी वर्कर्स वही बसेस जला रहे हैं जिसमें वही लोग ट्रैवल करेंगे. पर वो तो आप लोग वैसे भी करते ही हो. बट प्लीज आप विमेन्स एम्पावरमेंट या विमेन सेफ्टी को अपना मुद्दा मत बनाइए, बिकॉज आपकी सोल्यूशन तो होगी कि विमेन को रिक्वेस्ट करके ना घर बैठे बिठाने के बोलेंगे आप लोग. सो प्लीज मत करना, हमको करने देना. थैंक यू. आई ऑल्सो वांट टू ब्रिंग इन रेनू बाटिया, स्पोक्स पर्सन ऑफ द बीजेपी हरियाणा. रेनू जी, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस. आर क्वेश्चन इज वेरी सिंपल रेनू जी. इनका कहना है, ऋतुराज का कहना है कि उन्होंने स्टेट गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट की थी और स्टेट गवर्नमेंट ने कुछ अपना काम नहीं किया, तो ऋतुराज खुद गए वहां पे काम करने के लिए. आप लोग अपना काम क्यों नहीं कर रहे हो? Faye, I was listening to Rituraj from the very beginning of the debate, and I had been hearing other guests also. So I found that Rituraj is trying to do and is trying to be very social for the society, but I think he has forgotten that he should not take law in his hand, and whatever task he wants to do for the public, say he wants to close the shops of meat for Durga Puja or for the Navratras, so he should have started this earlier, what I feel, and he should have gone to the government or the local administration to request this earlier. And I was listening to the Deputy Commissioner Vinay Pratap also on your channel a few minutes back. And the Deputy Commissioner has also said that this is not a legal step what he's taken. He's trying to shut down all the shops in the area, in the cyber area. And that is their duty to find out which was legal and which was illegal. And at the time, at the particular moment of this Navratras or Durga Puja or whatever festive season has come, that particular time this Rituraj or and his all the team members have taken time to do this work right now. They should have thought this earlier. And I was listening to the other colleagues of my this debate also, who were talking about that we have so many other things to do. That's true, we have so many other things in the society which should be taken care of, especially for the women care, what you were talking about, my friends were talking about. And I would request Rituraj to please not take law in his hand. He should work in the manner which has to be done seriously, not in the way he is trying to do it. Reenu Bhatia, please tell me why the government in Haryana did not take any administration
Yeah. Did not take any action against Ritu Raj. If you believe that he was taking the law into his own hands, hoti, wasn't it the job of the government to then stop him? 1 minute. 500 shopkeepers. If we had किसी ने कंप्लेंट दी होती, किसी ने एफआईआर की होती, आप ये किस इस चीज को क्यों एक्सेप्ट नहीं कर रहे कि रिक्वेस्ट पे सामने वाला मान सकता है? जब रिक्वेस्ट पे हजारों लोग अपना धर्म परिवर्तन कर लेते हैं, लाखों लोग अपना धर्म परिवर्तन कर लेते हैं, मैं तो छोटी सी चीज कह रहा हूं कि 9 दिन आपको शॉप्स क्लोज रखनी है. यस यस, गो अहेड रेनू बाटिया, गो अहेड. विल यू अलाउ मी टू आंसर ऋतुराज? या प्लीज ऋतुराज, मैं आपको सिर्फ इतना रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आपने एडमिनिस्ट्रेशन को या सरकार को, अगर आपने सरकार को ये दिया है तो अब सरकार का काम है देखना. एंड दिस इज नॉट यू हु हैज टू डिसाइड हु इज इलीगल एंड हु इज लीगल हियर. दिस इज द एडमिनिस्ट्रेशन हु हैज एंड एडमिनिस्ट्रेशन हैज गिवन बीन गिवन द ऑर्डर्स टू चेक व्हाट इज राइट एंड व्हाट इज रॉन्ग. एंड इफ एनीबडी इज फाउंड इलीगल एट दिस टाइम, इलीगल एस्पेक्ट्स व्हाट यू हैड टोल्ड अस अर्लियर कि इलीगल में ऐसा होता है और लीगल में ये नॉर्म्स होते हैं, दीज नॉर्म्स वील बी चेकिंग. अगर कोई इस तरह से इलीगल है, वील बी टेकिंग एक्शन. आई थिंक यू शुड नॉट टेक दिस काइंड ऑफ एक्शन, शट डाउन द शटर्स ऑफ द शॉप्स एंड कोई भी जबरदस्ती. हरियाणा गवर्नमेंट की ने ऋतुराज के खिलाफ कोई एक्शन क्यों नहीं लिया अभी तक? आपने उन्होंने उनको और उनके उनके साथियों को अरेस्ट क्यों नहीं किया? नहीं, रिक्वेस्ट पे किस चीज का अरेस्ट? कोई कंप्लेंट है क्या आप लोगों के पास? डीसी साहब ने एफआईआर हुई आपके पास? वी जस्ट हर्ड डीसी साहब सेइंग, आप एक चीज कह रहे हैं कि आप हैव टू बी बिहाइंड द बार. वी विल सी हु इज डूइंग राइट एंड हु इज डूइंग रॉन्ग एंड वी विल गो अगेंस्ट. Nobody can go against the law, which will not permit to do anything against the law and make mess in the city. Renuji, he has a complaint that there are 500 illegal shops and he has given a representation. What has Haryana government done on this representation, A? And what has been done in past few years? You know, if he is right, I'm not saying that he is right. If he is right and his representation is not looked into, though it was a very sensitive kind of issue, then what was the government doing? Yeah, what was that DC doing? It is not simpliciter. You know, you cannot also shrug off from your responsibility. You need but to look at your responsibility. Government has failed both parties. I mean, you have to be fair to them as well. If he is rightly saying that, see, my religious sentiments are being hurt and he has also right to live. So if his rights are also being infringed, what is local administration doing? It is total failure of the administration as well. Ma'am, just a minute. One more point I want to take. What was your local intelligence unit doing when this hooliganism was there rampant on the roads? You have not done anything to stop that as well. You have not taken any. They say they are requesting, but the camera says something else. What was your local intelligence unit? Where was your local police, which was there to prevent that request? Please. Renu Bhatia. Yeah, I want to ask a question. What I have come to know is, can I just answer one by one? Yes, yes. Renu Bhatia, go ahead. Yeah, okay. The earlier gentleman was asking me about what government has done. See, when Rituraj, what I have come to know is, when Rituraj gave the letter to the government, I don't know which department he has given the letter to. And what I spoke to the deputy commissioner is, he said that we are checking what Rituraj exactly wants. Does he want to shut down the shops during this festive season or during this Navratra season? What concept he wants, or is he going for the illegal shops? So this two questions are at one time, which he has to clear us. Does he want the shops to be shut, or does he want the Navratra festive or Durga Puja festive time these shops should be shut? Now, my earlier friends were also talking about the same thing, that if we shut down all the shops right now, So many people in their religion take the bhog of fish and mutton to the Durga Puja also, which one of my friends were earlier talking about
same subject also. So now it is administration who has to see, and Rituraj, we respect your feelings, we respect your feelings for the religion. You are hurt for certain matter, but it doesn't mean that we'll take law in our hands and we'll do whatever we want to. You have given the application, government will see what content and what consent you have. So, sorry? But the very clear question there, Rituraj, which you still have to explain, is your problem right now illegal shops, or is your problem shops on meat during Navratri, or is your problem illegal shops during Navratri? Illegal shops during the Navratri. So, illegal shops for the rest of the year is okay with you? No, not okay with me. Illegal shops rest of the year is not okay with you. So you want the illegal shops shut down for the whole year? Yeah. But you don't want these illegal shops to actually... If these shops get licenses and follow the rules, will you be okay with them? During the whole year is good for him. Doesn't make any sense. One second. If these shops apply for licenses, follow the rules, maintain the cleanliness, will you then allow them to function since you are the quasi-government of Haryana? Why you people are giving judgment? Yeah, that's okay. Actually, they have certain norms about the legal shops. Okay. So if and the shops, illegal shops, they are not following the that rules. So your problem like, is so your problem is illegal. So the illegality becomes really grave during Navratri. The illegality is not so upsetting for the rest of the year. I'm just saying कि जो illegal shops हैं वो completely बंद होनी चाहिए. वो जो काम है वो government ने 6 महीने पहले किया है. तो अगर completely बंद होनी चाहिए तो फिर Navratri की क्या बात है? Let me complete. बंद होनी चाहिए तो Navratri की क्या बात है उसमें? ये तो religious बात है ही नहीं, तो legal बात है. आप सही बोल रहे हो. Illegal shops तो हमेशा full साल के लिए बंद होनी चाहिए. तो Navratri की बात क्यों कर रहे हो? Government ये जो government है, BJP government है हरियाणा के अंदर, खट्टर सरकार है. खट्टर सरकार already वो जो 6 महीने पहले, just let me complete, ma'am. Please let me complete. नोटिफिकेशन जारी कर चुकी है. उसके बावजूद आप जो फुटेज आपके पास चल रही है, आप वो देखिए, इज क्या ये लीगल शॉप्स हैं? ये कंप्लीटली जो मंडियां हैं वो कंप्लीटली इस तरीके की है कि वहां से अगर कोई बंदा निकलता भी है हरियाणा की, तो मैं चेक नहीं कर सकती. मैं देख के नहीं बोल सकती कि इलीगल है कि लीगल नहीं है, क्योंकि मैं डीसी नहीं हूँ. मैं तो जर्नलिस्ट हूँ, मेरे पास कोई अधिकार नहीं है, जैसे आपके पास भी अधिकारी नहीं है कि आप चेक कर सकते हैं किसी की इलीगैलिटी. लेकिन अगर कल ये सारे 500 दुकानें, आप अगर लीगलिटी की अगर बात कर रहे हो, अगर ये सारे 500 शॉप्स को कल लाइसेंस मिल गई, तो फिर आप क्या करेंगे? क्या कहा आपने जी? अगर कल सुबह ये सारे 500 दुकानों को लाइसेंस मिल गई, तो फिर आप क्या करेंगे? इनको लाइसेंस मिल नहीं सकता. क्यों? ये नॉर्म्स फॉलो नहीं कर रही. अगर उन्होंने कल सुबह से फॉलो करना शुरू किया, फिर आप क्या करेंगे? वो हो ही नहीं सकते उनके नॉर्म्स फॉलो. क्यों? हिज गवर्नमेंट. क्योंकि गुड़गांव के अंदर, उस एरिया के अंदर कोई भी स्लटर हाउस नहीं है, लीगल स्लटर हाउस नहीं है. वो कहां से परचेज करेंगे? पहली चीज, वो स्लटिंग जो करते हैं वो शॉप्स के अंदर करते हैं. जितनी भी वहां पे शॉप्स हैं वो इस तरीके की हैं कि वहां पे ना ही उनके पास में वॉश मशीन है, ना ही उनके पास फ्रिज है, ना ही उनके पास में जो कूलिंग बाकी जो चीजें हैं, पंखे या उस तरीके की चीजें हैं. काफी शॉप्स ऐसी हैं जहां खुद रह रहे हैं. नवरात्रि के टाइम पे हमारे पास फ्रिज, पंखे और कूलिंग सिस्टम होनी चाहिए, तभी चलेगा. वारिस पटाल, मैं नवरात्रि की बात नहीं कर रहा सिर्फ. आप तो अगर आप लीगलिटी की बात कर रहे हैं, शुरुआत से लीगलिटी के बारे में बात कर रहे थे आप. मैं ऋतुराज जी से यही सवाल करना चाहता हूं. आने के बाद आपने लीगलिटी में चेंज कर दी. ऋतुराज जी, एक मिनट सही साहब, आपका प्रॉब्लम क्या है? आपका प्रॉब्लम उनकी शॉप के अंदर एसी नहीं है, पंखा नहीं है, ये वॉश मशीन नहीं है, ये सब है. आप चिट्ठी बना देंगे तो वो सब लगा देंगे तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा आपका. आपका प्रॉब्लम ये है, आपका प्रॉब्लम नवरात्रि का है. अरे आपका प्रॉब्लम एक ही है कि आपको पब्लिसिटी चाहिए, आपको पॉलिटिकल एजेंडा अपना पूरा करना है, आपको किसी न किसी तरह उस क्षेत्र में तनाव पैदा करना है और आपको आगे बढ़ना है पॉलिटिकली. अरे वरना आपको खुद को नहीं मालूम कि आप क्या चाहते हो. कल उनको लाइसेंस क्यों नहीं मिलेगा? क्यों लाइसेंस नहीं मिलेगा? अगर नॉर्म्स फॉलो करेंगे तो गवर्नमेंट क्यों लाइसेंस नहीं देगी उनको? सर आप मेरे साथ चलिए, मैं दिखा देता हूं. आप लोग काम करने को गए वहां पे, ये इतने सारे लोगों को आप लेके तो जा रहे हो, 500 आदमी को रस्ते पे, 500 आदमी को आप रस्ते पे लेके गुंडागिरी करते हो. अच्छा मेरी बात का एक जवाब दो.
आपने बोला कि प्रशासन ने नहीं किया इसलिए आपने ये एक्शन लिया, बराबर है? महाराष्ट्र में शिवसेना और बीजेपी साथ में प्रशासन में, शिवसेना कॉरपोरेशन में है, रस्ते पे खड्डे हैं, खड्डों पे रस्ते बनाए हैं, बारिश आता है पूरा पानी भर जाता है, रस्ते भर जाते हैं, आम आदमी को तकलीफ होती है, प्रेग्नेंट औरतों ने ऑटो के अंदर घूमना छोड़ दिया, क्या आप आके रस्ते भरोगे? आप आके रस्ते भरोगे? क्या बताओ मेरे को बात? ऋतुराज मेरे हाथ में 2015 का एक प्रिंट आउट है, ये उद्धव ठाकरे जी है, दिस इज 9th of September 2015 जब कोर्ट जो है इनका ऊपर ये है कि वी विल नॉट लेट अ मीट बैन हैपन, सेज उद्धव ठाकरे ऑफ द शिवसेना, जिनका कहना था कि मराठास हैव मटन और आप मटन को कभी मुंबई में बैन कर ही नहीं सकते क्योंकि दिस इज ए सेक्युलर कंट्री जी, तो आप शिवसेना, तो आप शिवसेना के हो ना, आपकी शिवसेना वही है जो महाराष्ट्र की है। मैं आपको, आप मेरा जवाब सुन लीजिए। आप देखिए वहां पे मेजोरिटी की बात आई, दे सेड कि वहां पे मीट बंदी नहीं होनी चाहिए क्योंकि वहां पे जो मेजोरिटी है वो ऐसे लोगों की है जो मीट यूज करते हैं, चाहे पूजा हो चाहे खाना हो। जहां मैं बात कर रहा हूं जिसमें शहर की बात, फेस्टिवल नवरात्रि का पूरे देश में बन रहा है 9 दिन के लिए, सर पूरे नवरात्रि का मन रहा है तो दुर्गा पूजा के अंदर मीट चढ़ रहा है तो मैं बंगाल में जाके तो बंद नहीं कर रहा ना, मैं बंगाल में जाके तो बंद नहीं कर रहा ना, मैं अगर मैं अपने इलाके के अंदर जहां की मेजोरिटी है मैं वहां अगर मेजोरिटी के वहां के लोगों का अगर ध्यान रखता हूं चीज का डेटा है तो आपका मतलब ऋतुराज जी आप लीगैलिटी से मेजोरिटी पे वापस कैसे आए? एक सवाल है, आप लीगैलिटी से मेजोरिटी पे कैसे आए? तो आपका कहना है कि अगर सबने अभी फ्रिज लगाया, एसी लगाया, कूलिंग लगाया तो एजेंडा है और मेजोरिटी लोग वेजिटेरियन है तो चलेगा? जो अगर लीगल तरीके से जो शॉप्स हैं, जो गवर्नमेंट के हरियाणा सरकार के जो नॉर्म्स हैं, इफ दे फॉलोज वी डोंट हैव एनी इश्यू। तो क्या आपका कहना है कि मुंबई के जो जितने सारे मटन शॉप्स है, जितने सारे मुंबई के मटन शॉप्स है वो सब लीगल है? मेरे पास उस चीज का डेटा नहीं है, डेटा नहीं है, मैं कोई कमेंट भी नहीं करना चाहूंगा इस चीज पे। और जो मच्छी का शॉप है यहां पे उस चीज का कमेंट नहीं कर पा रहा हूं, मच्छी के मार्केट है मुंबई में सारे लीगल है सर? अरे आपको तो आप सिलेक्टिव और इतने मतलब हिपोक्रेसी से काम क्यों कर रहे हो? जहां पे मतलब आपके वोट्स में आपका काम आ जाएगा आप वो मुद्दा पकड़ के बैठेंगे, जहां पे आपके वोट्स में काम आएगा कि आपको मटन को सपोर्ट करना है तो आप मटन को सपोर्ट करोगे, आपके पास कन्वीनियंटली डेटा नहीं है। नहीं नहीं नहीं, रूल्स तो एक ही होनी चाहिए ना, मेजॉरिटी की बात है तो या इलीगलिटी की बात है। सिंपल क्वेश्चन पूछना है, आई जस्ट हैव अ सिंपल क्वेश्चन टू आस्क कि अगर बच्चे को उसके पेरेंट्स डिसिप्लिन नहीं कर रहे, सारे नेबर्स आके क्यों पीट रहे हैं उसको? वेयर इज द लॉजिक इन सेंस इन दैट? मतलब सब इलीगैलिटी की बात कर रहे हैं, व्हाई आर वी इग्नोरिंग द फैक्ट दैट ही हैज नो राइट टू बी डूइंग दिस एट ऑल? और अगर इतनी ज्यादा राइट टू रिक्वेस्ट सोशल सर्विस, आई डोंट हैव एनी राइट टू रिक्वेस्ट मटन शॉप के सामने, आई डोंट हैव एनी राइट टू रिक्वेस्ट सबका पेट भर जाए, कोई नहीं करके नहीं, व्हाट डू यू ट्राइंग टू से दैट आई डोंट हैव एनी राइट टू रिक्वेस्ट? यू हैव अ राइट टू रिक्वेस्ट 500 आदमी को लेके गए थे रिक्वेस्ट करने के लिए, यू हैव द राइट टू रिक्वेस्ट करने के लिए, क्या आप पुलिस को लेके जाते रिक्वेस्ट करने के लिए? आपको राइट पूरी है पुलिस को रिक्वेस्ट करने के लिए, एंड आई नो दैट शंभू जी ऐसा क्वेश्चन टू शंभू गवारे गो है, प्रशासन ने काम नहीं किया, हमने रिक्वेस्ट करी है और रिक्वेस्ट पे अगर कोई काम हो रहा है सो व्हाट्स अ बिग डील इन दैट? व्हाट्स अ बिग डील इन दैट? रिक्वेस्ट की नई परिभाषा बनानी होगी आपकी। शंभू जी बोलिए। नहीं ये तो पूरा बायस हो गया ना, ये तो अरे नहीं नहीं आप बोलिए ना, बायस कौन हो रहा है? आप बोलिए ना, बोलिए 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 शंभू जी बोलिए। हर कोई अपना जो उनका एजम्पशन है वो उनका ऊपर थोपने की कोशिश कर रहे हैं, राइट? अगर उन्होंने बताया है कि उन्होंने रिक्वेस्ट किया है तो, और आपके पास कुछ एविडेंस नहीं है कि किसी ने आपको कंप्लेंट किया है, तो व्हाई डोंट यू एक्सेप्ट द फैक्ट? और अभी जो मोहतरमा बोल रही थी तो उनको अभी बंगाल पश्चिम बंगाल में आप सुन तो लीजिए पश्चिम बंगाल में अभी जो चल रहा है उसके ऊपर आप सेक्युलर होके क्यों नहीं बात करती? ये क्या ममता बनर्जी भारतीय नागरिक नहीं है? वो क्यों दुर्गा पूजा के विसर्जन के लिए मना कर रही है? उसके बारे में आप कुछ नहीं कहना चाहती है? अलग डिबेट लेंगे,
उसको उसको कलकत्ता हाई कोर्ट ने डील कर लिया है। हाँ, मतलब आप बारे में चाहिए वो आप बोलेंगे और अगर हमारा कुछ इशू है तो उसके ऊपर आपको अलग लिख देना है। नहीं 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 शंभू जी, आपका क्या इशू है बताइए। नहीं नहीं नहीं, इट्स वी आर नॉट बायस्ड, वी आर नॉट, दिस इज नॉट बायस्ड। शंभू जी आपका इशू बताइए ना, हम सुन रहे हैं। रेणु जी भी सुन रहे हैं, शुरू से बोल रहे हैं कि उन्होंने रिक्वेस्ट किया था। रिक्वेस्ट सुनने के बाद अगर 500 शॉप्स ने वो बंद किया है और वो इलीगल है तो उसके ऊपर एक्शन होने के लिए आपको डिस्कशन करना चाहिए, ना कि ऋतुराज के ऊपर आप एक्शन लेने की बात कर रहे हैं। मुझे समझाइए शंभू जी मुझे समझाइए। इन्होंने जो बड़ी प्यार से रिक्वेस्ट की, 500 लोग गए थे उनके साथ में रिक्वेस्ट करने के लिए, ऐसे तो दिख रहा है। उन्होंने ये रिक्वेस्ट किया कि सारे इलीगल शॉप्स बंद होनी चाहिए, कि उन्होंने ये रिक्वेस्ट किया कि हमारे मतलब रिलीजियस सेंटिमेंट्स को ऑफेंड हो रहा है इसलिए बंद करनी चाहिए, उन्होंने ये रिफेंड किया था कि नवरात्रि के टाइम पे बंद करनी चाहिए। एक कैसी रिक्वेस्ट है मुझे अभी तक समझ में नहीं आया। वही तो बोल रहा हूं मैं, ऋतुराज जी ने, ऋतुराज जी जो पर्सनली उस इंसिडेंस में थे वो जो बोल रहे वो आप सुनना नहीं चाहती है। और आपका जो अजम्पशन है कि उन्होंने दादागिरी की है, उन्होंने रिक्वेस्ट नहीं की है, उन्होंने इलीगल लीगल पे ऊपर डिस्कशन किया है, वो आप सुनना नहीं चाहती है। और ऊपर से ये जो सेक्युलर खुद को मानने वाली है वो बार बार ऐसे कर रही है कि नहीं ये दुर्गा पूजा में भोग चलता है। लेकिन अगर दुर्गा पूजा में भोग चलता है और हरियाणा में नहीं चलता है तो वो भी एक्सेप्ट कीजिए ना आप। वो क्यों नहीं एक्सेप्ट करती है? नहीं नहीं, मुझे बस ये पूछना है शंभू जी ठीक है, ऋतुराज ऋतुराज का कहना है कि उन्होंने प्यार से रिक्वेस्ट किया, आपको दिख रहा है अभी स्क्रीन, सुनिए। अच्छा नहीं, आप दिल्ली जाती है लेकिन आप बार बार इशू जो डाइवर्ट कर रही है दिल्ली में, अगर लेडीज के प्रोटेक्शन के लिए, लेडीज के सेल्फ डिफेंस के लिए आपको बात करनी है, का मामला है तो वो तो शुरू से बोल रहे हैं ना कि इलीगलिटी का मामला है, तो आपको एक्सेप्ट नहीं करते। सुनिए आप बात नहीं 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 मुझे एक मिनट आई जस्ट वांट टू शो माय पैनल अ क्लिप, वन सेकंड एक मिनट सब सब एक मुझे एक सेकंड दे दीजिए, मेरे पास एक वीडियो है, क्लिप देख लो, क्लिप देख लीजिए एक मिनट। नीलांचना वन सेकंड शांत हो जाइए, आप लोग शांत हो जाइए जस्ट लिसन टू दिस वीडियो, इफ यू कैन पिक अप द ऑडियो हियर वन सेकंड, आप लोग शांत हो जाइए एक मिनट, जस्ट लिसन टू दिस वीडियो, ये वीडियो सुन लीजिए आप, ये ऑडियो आप उनका थोड़ी कमजोर है लेकिन फिर भी हम ट्राई करेंगे। कैन वी प्ले दैट वीडियो आउट प्लीज। हटा लो और लगाइए मत, नवरात्रे पूरी नवरात्रे ही लगनी चाहिए। ठीक है भाई, भाई यार तुम यार देख भाई क्या करके, ये देख भगवान की तस्वीर लगा रखी है नीचे, तू ये बेच रहा है, ये भी इनके पता है क्या कर रहा है। हेलो हमें नहीं चाहिए तुम्हारे, नवरात्रे हमें नहीं चाहिए, चाहिए तू मेरे को बदमाशी दिखा रहा है, बड़े प्यार से रिक्वेस्ट कर रहे हैं आप लोग, वीडियो में तो साफ साफ नजर आ रही है बोला गया। अगर कोई इज नॉट अ रिक्वेस्ट, व्हाट रिक्वेस्ट, दे आर टॉकिंग रिपीटेडली ऑफ रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट एंड रिक्वेस्ट, दे डू नॉट नो द डेफिनेशन ऑफ रिक्वेस्ट। द रिक्वेस्ट वर्ड हैज बीन वाइडली एंड वेरी ब्रूटली अब्यूज्ड बाय देम, दिस कैन नॉट बी अ रिक्वेस्ट। If his contention is true, it means that TV clippings are false. When TV clippings are speaking by itself, this is definitely not a request and it's an offense. No doubt it's a failure of system. The political faction on the panel should have talked that what action they will be taking about the people in the system who has not acted on the letter given by Ruturaj. Secondly, what makes the people like Ruturaj to be a hero out of such action? Perhaps he might be having agenda to contest next corporate election or anything else. Apart from that, this act suo motu, unconstitutional, illegal, and action must be taken over there. Ramakant Gaur, pyar se request kiya tha. This is really appalling. I mean, if this is request, then what is section 295A meant there in Indian Penal Code? Why is there 504 and 506 there in IPC? Please. They are clear-cut offences under the Indian Penal Code.
Right, Varis Pathan, I have 30 seconds. I'll give you the 30 seconds. Quickly go ahead. I want to ask one question to Rituraj. He said that the Navratri festival is going on. Aastha ka mamla hai, religion sentiments are there. That is why one of the reason is that he wants the shops to be shut down for 9 days. Let me tell him that for 10 days our Mohram is also going on. We have also got our religious sentiments with us. Aastha ka mamla ki agar baat kar rahe ho, to kya pure Gurgaon mein, pure Haryana mein, aap 10 din ke liye sare sharab ki dukane band karoge? आप इसी तरह से आपके 50 आदमी को ले जाके जितने भी शराब की दुकानें हैं क्या 10 दिन मुहर्रम के आप बंद करोगे? चलो बंद करके दिखाओ। बंगाल में मेजोरिटी के कारण 10 दिन मुहर्रम की मेजोरिटी के कारण सरकार ने वहां पे बैन लगाया और वहां पे लोगों को उस चीज के लिए सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ा। सुप्रीम कोर्ट जाइए ना, आप मना किसने किया? आपके बगल में सबसे बेस्ट लॉयर बैठे हैं, उनके साथ जाइए, वो आपको रिप्रेजेंट करेंगे। हाईकोर्ट जाइए, सुप्रीम कोर्ट जाइए, पुलिस के पास जाइए, डीसी के पास जाइए, चीफ मिनिस्टर के पास जाइए, रेणु बाटिया जी अब आए इस शो पे बैठे, उनके पास जाइए। There is law, there is governance, there are courts, there are hundreds of ways. Write an article about it. Write a song about it. YouTube पे वीडियो डाल दीजिए अपनी बात को आगे करके। लेकिन गुंडागर्दी ना हमारे देश में नहीं चलता। And that is quite clear from the video कि आप जितने बार भी बोलोगे कि आप और अपने सारे साथियों जाके बड़ी प्यार से request किया, तो ये तो request नहीं लग रही है मुझे। And this video is now available for everybody to see. And it's simply the point is this. Tomorrow, I may decide that cupcakes are beautiful and nobody should hurt cupcakes. But that is my view. I cannot force my view on the rest of the country. People who want to eat cupcakes are going to continue to do so. Our country gives us the right to follow whatever we want to follow, to believe whatever we want to believe. And if there's something that offends you, by all means, write an article about it. Voice your opinion. Our country gives you that freedom as well. Approach the courts, approach the police, approach the government. But this sort of behavior, you have no right to do. And you have no legal right to do. This is called taking the law into your own hands, and that doesn't make you a vigilante, that makes you a criminal. We have to learn to listen to each other more. We have to learn to accommodate each other more. Pushing our ideas on each other is going to rip our country shred to shred. And we will not be a superpower of the future if we don't learn to live together, we don't learn to love each other, we don't learn to work together. And that is the most disappointing thing about tonight's debate. We're going to take a quick break. We're going to come back on the other side and figure out why your grocery bills have become more expensive and if GST is actually being collected and calculated correctly at every restaurant bill and every grocery bill, the things that you're buying and the services that you're using. That's on the other side. Don't go anywhere.